हेलो स्टूडेंट्स आज मैं आप लोगों को वीकॉम का जो कॉस्ट अकाउंट है उसमें फर्स्ट है थर्टी फोर नंबर का सम्स ठीक है तो यहाँ पे आप लोगों को ऐसा बोला गया है कि थ्री प्रोडक्ट्स ए बी एन सी आर ओप्टेन ड्यूरिंग द प्रोसेस प्रोसेस प्रोडक्शन इन द फैक्ट्री द जॉइंट कॉस्ट ऑफ देयर थ्री प्रोडक्ट इज रूपीज सिक्सटीन लैख ધ ફોલો ફોર્ધર ઇન્ફોર્મેશન ઇઝ અવેલેબલ એટલે કે ગુજરાતીમાં એવી રીતનું આપેલું છે કે આ એક ફેક્ટરીમાં ઉત્પાદન દરમિયાન અબ અને ક નામની ત્રણ સંયુક્ત પેદાશ છે અને આ ત્રણે ત્રણેય અંગે સંયુક્ત ખર્ચ સોળ હજાર થયો છે અને આ ત્રણેયની માહિતી નીચે મુજબ આપેલી છે ઠીક ઠીકે યે આપનો લોકો એડિશન ઇન્ફોર્મેશન્સ દી ગઈ ક્યાં ક્યાં દી ગઈ તો પ્રોડક્શન પ્રોડક્ટ એ બી એસ એન હે અર યહાં પે ક્યા યુનિટ્સ પ્રોડ્યુસ ઠીક હે એટલે કે ગુજરાતી માં થશે ઉત્પાદન ના એકમો અને યહાં પે ઉસકી સેલ વેલ્યુ દી ગઈ હે ઠીક હે એટલે કે વેચાણ નું મૂલ્ય આપેલું છે ઓર બ્રેકેટ મે ક્યા લીખા આફ્ટર ફર્ધર પ્રોસેસિંગ એટલે કે અલગ પ્રક્રિયા પછી નું છે ઠીક હે ઉસકે બાદ યહાં પે ટોટલ કોસ્ટ ઓફ સેપરેટ પ્રોસેસ દિયા ગયા એટલે કે અલગ પ્રક્રિયા ના કુલ ખર્ચો પણ આપેલા છે ધેન લાસ્ટ મે યહાં પે આપ લોગો ક્યા બોલા ગયા તો ફર્સ્ટ હે અપોર્શન ધ જોઈન્ટ કોસ્ટ ઓવર ધ ઓવર 3 પ્રોડક્ટ ऑन द बेसिस ऑफ रेलेवेंट सेल्स प्रोसेसिंग रिलेवेंट से गुजराती पर अलग खर्चा करूल्य प्रमाण संयुक्त खर्चा फाड़वनी करो ठीक है तो इसका यहाँ पे आप लोगों को स्टेटमेंट ड्रॉ करना है वो किस तरह से हो जाएगा ये वन बाय वन मैं बोलती जाऊंगी और आप लोगों को करवाती जाऊंगी ठीक है तो फर्स्ट यहाँ पे आप लोगों को कैलकुलेट करना होगा और ऊपर इन डिटेल में लिख देना है कि क्या आप लोग यहाँ पे प्रोसेस की जो कॉस्ट यहाँ पे स्टेटमेंट जो प्रिपेयर किया है वो किसका है ठीक है तो फर्स्ट नंबर का जो अपोस्टमेंट ऑफ द जॉइंट कॉस्ट ओवर थ्री प्रोडक्ट्स वो वाला है ठीक है एट्ले कि जो पहलू ज अत्य मैं कीधु कि ऊपर महिती पर अलग खर्चा, वेचर खर्चा वने, वने कर वेचाण मूल्य प्रमाण में संयुक्त खर्चा फाड़वनी करतु

फोर्टी थाउजेंड का और ट्वेंटी फाइव रुपीज के हिसाब से को, को किसका है बी का है तो बी में हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पे फोर्टी थाउजेंड इंटू ट्वेंटी फाइव कर देंगे ठीक है यानी कि यहाँ पे आप लोगों को टेन लाख का आंसर मिल जाएगा इस तरह से यहाँ पे सबसे फर्स्ट आप लोगों को सेल्स दिखा देना है ठीक है देन उसके बाद सी में यहाँ पे यूनिट्स प्रोड्यूस कितने फिफ्टी थाउजेंड तो फिफ्टी थाउजेंड इंटू फोर्टी रुपीज तो यहाँ पे आप लोगों को ट्वेंटी लाख का अमाउंट मिलेगा ठीक है ये हो जाएगा प्रोडक्ट सी का सेल्स उसके बाद यहाँ पे इन तीनों का टोटल कितना हो जाएगा तो सिक्सटी लैख हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पे इस तरह से हम लोग लिख देंगे देन उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को सेपरेट प्रोसेस के कॉस्ट दिया गया है एटले की गुजराती माथ हसे के अलग प्रक्रिया न कुल खर्च आप चाहिए ठीक है तो वो इसमें से आप लोगों को लेस करना होता है जब भी इस तरह का स्टेटमेंट आप लोग बनाते हैं तब तो यहाँ पे आप लोगों को लेस करना होगा एक्सपेंसिस और ए के आप लोगों को टेन लैख दिए गए हैं लेस करना इसलिए मैं यहाँ पे ब्रैकेट में लिख रही हूँ और बी का है टू लेख फिफ्टी थाउजेंड उसके बाद सी का है सेवन लैख फिफ्टी थाउजेंड ठीक है यानी कि टोटल हो जाएगा ट्वेंटी लेख और वो आप लोगों को इसमें से लेस करना होगा तो फाइनल आप लोगों का आंसर क्या मिलेगा यहाँ पे आएगा ट्वेंटी लैख टेन लैख माइनस टू लैख फिफ्टी थाउजेंड यानी कि सेवन लैख फिफ्टी थाउजेंड मिल जाएगा देन यहाँ पे ट्वेंटी लैख माइनस करना है सेवन लैख फिफ्टी थाउजेंड तो आप लोगों को ट्वेल्व लैख फिफ्टी थाउजेंड मिल जाएगा और यहाँ पे आएगा फोर्टी लैख ठीक है इस तरह से यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगा देन उसके बाद इसमें से लेस करना होगा ज्वाइंट एक्सपेंसिस गुजराती में संयुक्त तो खर्चा ठीक तो है तो जॉइंट एक्सपेंसिस आप लोगों को कितने दिए गए हैं तो ऊपर डायरेक्टली दिया गया है कि सिक्सटीन लैख का हमारा एक्सपेंस है ज्वाइंट एक्सपेंस और उसको किस रेशियो में यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट करना है तो लास्ट में जो हम लोगों ने अमाउंट निकाली ट्वेंटी लैख सेवन लैख फिफ्टी थाउजेंड ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड इसका रेशियो निकालना है ठीक है तो यहाँ पे आप लोगों को लिखना होगा ट्वेंटी लैख इस लैख फिफ्टी थाउजेंड इज टू ट्वेल्व लैख फिफ्टी थाउजेंड अगर इस तरह से आप लोगों को रेशियो निकालना हो तो फाइनल एट इस टू सॉरी एट इस टू थ्री इस टू फाइव इस तरह से यहाँ पे आप लोगों को रेशियो मिल जाएगा ठीक है एटले की आठ जेम त्रेन जेम पांच नो रेशियो से तो ये रेशियो में आप लोगों को क्या करना हो करना है तो जॉइंट एक्सपेंसिस कितने दिए गए टोटल है सिक्सटीन लैख रुपीज के ठीक है तो वो इसमें डिस्ट्रीब्यूट करना है यानी कि सिक्सटीन लेख इंटू एट डिवाइडेड बाय ये तीनों का टोटल करना है ठीक है तो ए में आप लोगों को यहाँ पे एट लेख मिल जाएगा ये आप लोगों को लेस करना है ठीक है उसके बाद बी में आप लोगों को थ्री लेख मिल जाएगा और रिमेनिंग जो भी बचेगा फाइव लेख वो हो जाएगा सी के लिए तो यहाँ पे वो एक्सपेंस आप लोगों को लेस करने हैं तो फाइनल आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा प्रॉफिट ठीक है ये जो फर्स्ट आप लोगों को बोला गया था उसका ही हम लोगों ने यहाँ पे कैलकुलेशन किया है ठीक है पूरे का पूरा सम का कैलकुलेशन अभी नहीं किया है तो प्रॉफिट यहाँ पे कितना ट्वेल्व लैख ए का आएगा ठीक है उसके बाद यहाँ पे बी का आएगा फोर लैखी सॉरी फोर लैख फिफ्टी थाउजेंड और सी का आएगा सेवन लैख फिफ्टी थाउजेंड और टोटल प्रॉफिट कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर लैख ठीक है इस तरह से यहाँ पे आप लोगों को प्रॉफिट फाइंड करना था देन उसके बाद यहाँ पे आगे आप लोगों को सेकंड नंबर का क्या बोला गया है तो अपोशन अपोर्शन द जॉइंट कॉस्ट दे ऑफ देयर बेसिस ऑफ वेटेज एवरेज मेथड allotted weight of 4:4:2 to, to, to product abc respectively એટલે કે વિજેતીમાં આપેલું છે કે અ બ ક એકમ નાનુક્રમે 4 જમ 4 જમ 2 ના ભાર આપી ભારિત સરેરાશ પદ્ધતિ મુજબ સંયુક્ત ખર્ચાની ફાળવણી કરો ઠીક છે તો इसका यहां पे स्टेटमेंट आप लोगों को बनाना होगा तो यहां पे इस तरह से आप लोगों को ड्रा कर देना है देन उसके बाद फर्स्ट क्या आएगा पर्टिकुलर्स उसके बाद ए बी एंड सी और फाइनल आएगा टोटल तो सबसे फर्स्ट आप लोगों को सेल्स लिखना है इसके पहले जो हम लोगों ने किया इस, इसी तरह से करना है फर्स्ट हम लोग लिखेंगे सेल्स तो सेल्स कितना आया था ए का थर्टी लेख आया था ठीक है उसका कैलकुलेशन भी मैंने आप लोगों को दिखा दिया था बी का यहाँ पे आएगा टेन लेख और सी का आएगा ट्वेंटी लेख ठीक है और फाइनल कितना आएगा तो सिक्सटी लेख आप लोगों को सेल्स मिल जाएगा उसमें से लेस करना होगा यहाँ पे सेपरेट एक्सपेंसेस ठीक है सेपरेट जो प्रोसेस हुआ है लेकिन अलग प्रक्रिया थे तेन, तेना, तेना से तो उसके यहाँ पे एक्सपेंसेस आप लोगों को ए के दिए गए हैं टेन लैख वो यहाँ पे लेस हो जाएंगे उसके बाद बी के टू लैख फिफ्टी थाउजेंड और उसके बाद सी के सेवन लैख फिफ्टी थाउजेंड आप लोगों को दिए गए हैं और टोटल यहाँ पे ट्वेंटी लैख आंसर आएगा ठीक है तो यानी कि अगर हम लोग माइनस करेंगे तो आप लोगों को मिल जाएगा ट्वेंटी और यहाँ पे आएगा लास्ट में कितना आएगा? 40 इस तरह से कर देना है तो वेटेज एवरेज मेथड बोला है ठीक है एटले की भारत सरेराश नफू बोलेलो तो इसके लिए यहाँ पे करना क्या है तो सबसे फर्स्ट आप लोगों को कितना यहाँ पे यूनिट्स प्रोड्यूस कितना दिया गया एटले कि एक उत्पादन के तो एक है ए का यहाँ पे आ जाएगा सिक्सटी थाउजेंड बी का आएगा फोर्टी थाउजेंड और सी का फिफ्टी थाउजेंड ठीक है इसको आप लोगों को फोर इज टू फोर इज टू टू के रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करना था ठीक है यानी कि इन टू फोर आप लोगों को करना है यहाँ पे भी इन टू फोर और यहाँ पे टू कर देना है तो फाइनल आप लोगों को कितना मिल जाएगा तो टू लैख फोर्टी थाउजेंड यहाँ पे आंसर आ जाएगा देन उसके बाद यहाँ पे बी में आएगा वन लैख सिक्सटी थाउजेंड और सी में आप लोगों को मिल जाएगा वन लेख ठीक है इस तरह से यहाँ पे आप लोगों को कर कर, देना है उसके बाद ये तीनों का रेशियो फाइंड करना है ठीक है किस तरह से हो जाएगा टू लेख फोर्टी थाउजेंड इन लेख सिक्सटी थाउजेंड इन लेख ठीक है तो यानी कि फाइनल आप लोगों को मिल जाएगा ट्वेल्व इज टू एट इज टू फाइव एटले की बार जेम आठ जेम मर से। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है तो जो भी सिक्सटीन लेख का जो जॉइंट जो एक्सपेंस आप लोगों को ऊपर दिया गया है ठीक है एटले की जो सोलह लाख नो संयुक्त खर्चा आपेला से उसको ये रेशियो में आप लोगों को डिस्ट्रीब्यूट कर देना है ठीक है तो सबसे फर्स्ट यहाँ पे हम लोग कर देंगे माइनस जॉइंट एक्सपेंस ठीक है एटले के संयुक्त खर्चा नी फाड़वणी तो वो किस रेशियो में हो जाएगा ट्वेल्व इश टू एट इश्टू फाइव रेशियो में ठीक है उसके बाद यहाँ पे ए में अमाउंट कितना आ जाएगा तो सेवन लैख सिक्सटी एट थाउजेंड उसके बाद यहाँ पे बी में कितना आएगा फाइव लैख ट्वेल्व थाउजेंड और उसके बाद थ्री लैख ट्वेंटी थाउजेंड ठीक है और उसके बाद यहाँ पे टोटल कितना कर देना है सिक्सटीन लेख लेस कर देना है ठीक है तो इस तरह से यहाँ पे आप लोगों को कर देना है तो फाइनल आंसर कितना मिल जाएगा प्रॉफिट आएगा ट्वेल्व लैख थर्टी टू थाउजेंड ए का आ जाएगा उसके बाद बी का आएगा टू लेख थर्टी एट थाउजेंड ठीक है और सी का कितना आएगा नाइन लेख थर्टी थाउजेंड और फाइनल टोटल यहाँ पे कितना आएगा ट्वेंटी फोर लेख ठीक है जब भी आप लोगों को वेटेज एवरेज की मेथड से कैलकुलेट करना है तो इस तरह से कैलकुलेट करना होगा उसके बाद यहाँ पे थर्ड नंबर में आप लोगों को क्या बोला है कि फाइंड आउट टोटल प्रॉफिट फॉर each प्रोडक्ट इन above टू मेथड ठीक है यानी कि ये दोनों जो मेथड है उसके हिसाब से आप लोगों को profit तीनों को find करना था तो वो तो ऑलरेडी हम लोगों ने profit ही find किया है ठीक है इतने के गुजराती में अपेल से ऊपर बने पद्धति पर पड़तर न आधार दरे के पैदाश न कुल नफो सो दो तो वो तो ऑलरेडी हम लोगों ने फाइन कर दिया है ठीक है तो जब भी, भी आप लोग को एग्जाम इस टाइप का सम पूछा जाए तो इस तरह से कैलकुलेट करना है उसके बाद यहाँ पे मैं आप लोगों को सम नंबर थर्टी वन कराने वाली हूँ ठीक है तो यहाँ पे ऐसा बोला गया है कि अ फैक्ट्री इज इंगेज इन द प्रोडक्शन ऑफ द ए एन इन द द ए इन कोर्स ऑफ द मैन्युफैक्चर एंड बाय बाय प्रोडक्ट बी इज प्रोड्यूस्ड विच विच आफ्टर अ सेपरेट प्रोसेस हेज अ कॉमर्शियल वेल्यू एटे गुजराती में रीतु एक, एक कारखाना अवस्तु उत्पादन करे जे दरमियान ब नु उत्पादन थे ब पर વધુ પ્રક્રિયા કર્યા પછી તેનું વેચાણ થઈ શકે છે ઠીક છે એટલે કે કે માર્ચ દરમિયાન ઉત્પાદનના નીચેના આંકડા મળ્યા છે તો યે ઇન્ફોર્મેશન દી ગઈ દેન ફર્સ્ટ ક્યાં જોઈન્ટ એક્સપેન્સે સેકન્ડ હે સેપરેટ એટલે કે અલગ ખર્ચાઓ આપેલા છે એ ઓર બી કા ઠીક દેન પે ધ આઉટપુટ ઓફ ધ મંથ વોઝ ટુ એટી ફોર ટર્ન્સ ઓફ ધ એ એન્ડ 98 ટર્ન્સ ઓફ બી એન્ડ ધ સેલિંગ પ્રાઇસ ઓફ બી એવરેજ ₹2 280 પર ટન ઠીક હે એટલે કે મહિના દરમિયાન અનું ઉત્પાદન થાય છે 284 ટન નું અને બ નું ઉત્પાદન 98 ટન નું થયું છે અને બ ની વેચાણ કિંમત ટન દીઠ 280 છે ઠીક હે ધેન ઉસકે બાદ યહાં પે કે અઝ્યુમિંગ ધેટ ધ પ્રોફિટ ઓફ ઓફ સોરી પ્રોફિટ ઓન બી ઇઝ એસ્ટિમેટેડ એઝ 50% ઓફ ધ સેલિંગ પ્રાઇસ prepare the cost statement of a ठीक है એટલે કે એવું આપેલું છે કે બ નો નફો વેચાણ કિંમત પર 50% છે અને એવું માનીને અ ની પડતર તન દીઠ પડતર દર્શાવતું ખાતું તૈયાર કરવાનું છે ઠીક છે તો અહીંયા પે એક્યુઅલી આપ લોકો કો کرنا کیا ہے તો سب سے ફર્સ્ટ b કા ہم لوگ સ્ટેટમેન્ટ તૈયાર karenge તો उसमें ऊपर आप लोग को लिख देना है कि जॉइंट एक्सपेंस कैलकुलेशन ठीक है तो इसमें कैलकुलेशन क्या करना है कि b કા કેટના હે जॉइंट एक्सपेंस તો سب سے ફર્સ્ટ અહીંયા પે आप लोगों को क्या लिखना होगा तो सेल्स लिखना होगा ठीक है कि वेचन लखम से तो यहाँ पे टोटल 98 एट आप लोगों को डायरेक्टली बोला है ठीक है लास्ट में कि इतना प्रोडक्शन हो रहा है और उसका रुपीस कितना है टू एट्टी है पर का ठीक है तो इन हम लोग करेंगे टू तो फाइनल आप लोगों को ट्वेंटी आंसर मिल जाएगा देन उसके बाद इसमें से माइनस करना होगा प्रॉफिट ठीक है એટલે કે નફો માઈનસ કરમા આવશે વો કેટના હે પ્રોફિટ તો 50% प्रॉफिट હે ઠીક હે યાની કે ઇસકા 50% કેટના હોજેગા 13720 તો રીમેનિંગ કેટના બચે બચેગા તો 13720 ઠીક હે તેન ઉસકે બાદ ઇસમે સે આપ લોગો કો લેસ karna hoga સેપરેટ એક્સપેન્સીસ એટલે કે જે અલગ ખર્ચા કરવા કર્યા છે તે માઈનસ કરમા આવશે તો બાકી કા જીતનો ભી પોશન હોગા વો હમ લોગો કો કે મિલ જાયેગા જોઈન્ટ એક્સપેન્સ ઠીક હે तो यहाँ पे सेपरेट एक्सपेंसिस आप लोगों को कितने दिए गए हैं बी के तो वन सिक्स यहाँ पे हम लोग कैलकुलेशन कैलकुलेशन करेंगे से प्लस प्लस करेंगे ठीक है तो यानी कि ये तीनों का टोटल करना है तो फाइनल आप लोगों को सेवन थाउजेंड नाइन हंड्रेड थर्टी टू मिल जाएगा तो ये इन दोनों का आप लोगों को क्या करना है माइनस करना है तो फाइनल आप लोगों को आंसर क्या मिलेगा थ्री सेवन एट एट ठीक है तो ये जो आंसर हो जाएगा वो क्या होगा जॉइंट एक्सपेंस एटले के संयुक्त खर्चा थसे और वो किसका हो, होगा बी का होगा एटले बी बिना संयुक्त खर्चा हो थसे ठीक है उसके बाद यहाँ पे आप लोग को बनाना होगा कोस्ट स्टेटमेंट ऑफ ए एनु पड़तर पत्रक ठीक है तो उसमें आप लोगों को क्या करना है तो सबसे फर्स्ट टोटल जॉइंट एक्सपेंस कितने दिए गए तो वो हम लोग देखेंगे यहाँ पे तो फर्स्ट हम लोग क्या लिखेंगे जॉइंट एक्सपेंस ठीक है एटले के संयुक्त खर्चा तो यहाँ पे आएगा मटेरियल ठीक है एटले के माल सामान 38400 ठीक है उसमें प्लस क्या करना है लेबर એટલે કે મજૂરી પ્લસ કરવાની રહેશે 23400 તેનું उसके बाद प्लस करना होगा ओवरहेड એટલે કે જે વધારાના ખર્ચાઓ આપેલા છે પરોક્ષ ખર્ચા ઠીક છે વો તો 6900 આન્સર આ જાઈગા ઠીક છે તો ફાઇનલી યહાં પે ટોટલ કેટના હો જાઈગા 68700 ઠીક છે એટના હો જાઈગા ઉસકે બાદ આગે આપ લોગો કો કરના ક્યા હે તો ઇસમે સે લેસ ક્યા કરના હોગા જોઈન્ટ એક્સપેન્સ ऑफ डी ठीक है એટલે કે બી ના જે સંયુક્ત ખર્ચા હતા તે તો અહીંયા પે વો હમ લોકો ઓલરેડી ફાઇન્ડ કિયા થા કેટના આયા થા 3788 ઠીક હે તો યે આપ લોકો इसमें से लेस करना है तो फाइनल आप लोगों को 62912 आंसर मिल जाएगा ठीक है देन उसके बाद इसमें क्या करना होगा प्लस A, के जे अलग हो के सेपरेट एक्सपेंस ऑफ ए એટલે કે એ ના જે અલગ ખર્ચાઓ થયા છે તે ઠીક હે તો અહીંયા પે એ કે સેપરેટ कितने एक्सपेंसेस तो फर्स्ट क्या है मटेरियल का है फोर्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड ट्वेंटी बी का फिफ्टीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड सिक्सटी और उसके बाद सी का कितना दिया गया थ्री थाउजेंड ठीक है 3, 000, तो फाइनल टोटल कितना हो जाएगा तो ठीक है इस तरह से टोटल हो जाएगा तो फाइनल इन दोनों का आप लोगों को क्या करना है प्लस तो प्लस करने के बाद यहाँ पे नाइनटी फाइव थाउजेंड नाइन हंड्रेड टू यानी कि यह या जो आप लोगों को आंसर मिलेगा वो क्या हो जाएगा टोटल कॉस्ट हो जाएगा ठीक है एटले के कुल cool पड़तर थे ठीक है उसके बाद यहाँ पे पर टर्न कितना आएगा वो भी आप लोगों को फाइंड करना है ठीक है तो सबसे फर्स्ट हम लोग क्या करेंगे फोर्मुला कुछ इस तरह से लिखेंगे कि टोटल कॉस्ट एट से कुल पड़तर डिवाइडेड बाय यहाँ पे यूनिट्स ठीक है एटले की एकमो एक कितला आप तो यहाँ पे आप लोगों का टोटल कॉस्ट कितना है 95,992 और उसको डिवाइड किससे करना है तो यहाँ पे जो टर्न्स दिया गया है टू डिवाइडेड तो बाय 284 हंड्रेड तो फाइनल आप लोगों को 338 ये आंसर मिल जाएगा ठीक है तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे पर टन कॉस्ट हो जाएगी ठीक है लेकिन एकम दीठ पड़तर थसे तो ये यहाँ पे ये सम का फाइनल आंसर है ठीक है तो जब भी आप लोगों को एग्जाम में इस टाइप का सम पूछा जाए तो इस तरह से कैलकुलेट करना होगा आई होप यू अंडरस्टैंड एंड थैंक यू ऑल